15 सीरीज के साथ में मुझे ऐसे नहीं लगा था कि बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होगी, बट ओप्पो 15 सीरीज जो है ना, अगेन स्पेशली अगर मैं बेस वेरिएंट के बारे में बात करूँ, और इस टाइम दोस्तों प्रो मिनी भी आ गया है, कॉम्पैक्ट रेनो सीरीज का पहला फ़ोन है। ओ माय गॉड, आई मीन आप प्राइजेस सुनोगे तो हैरान रह जाओगे, बट फॉर प्राइस मुझे लगता है दी जस्टिफाइड। यस, सभी अक्रॉस द बोर्ड सभी स्मार्टफोन्स के प्राइजेस जो हैं बढ़ गए हैं। रेनो सीरीज इज गोइंग टू बी नो डिफरेंट, बट उस प्राइस में भी ओप्पो हैज़ कवर्ड ऑल द बेसिस। मतलब हर एक पहलू का उन्होंने ध्यान रखा हुआ है, वेदर इट इज परफॉर्मेंस, डिस्प्ले, बैटरी, कुछ भी ले लीजिए, आई थिंक देयर इज एन इंप्रूवमेंट। या आज के वीडियो में सब कुछ बताने वाला हूँ। वैसे प्रो और प्रो मिनी में ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है, तो प्रो में